नॉजिस्ट एंड ड्राई कफ क्यों कॉज करते हैं? तो ACE इनहिबिटर्स की वजह से लंग्स में काइनिन नाम के प्रोटीन का एक्यूमुलेशन हो जाता है। इसीलिए पेशेंट्स को ARB यानी कि एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स के साथ भी शिफ्ट करते रहना पड़ता है, भले ही कफ रहे। सो थैंक यू गाइस।